टॉफ़ी बनाने के लिए मैंने इधर ले लिया 200 ग्राम गुड़ और अदरक ले लिया 100 ग्राम और हल्दी ले लिया हाफ टेबल स्पून और काला नमक हाफ टेबल स्पून और ब्लैक पेपर हाफ टेबल स्पून। अभी मैंने गैस के ऊपर एक जाली ले लिया। आप ऐसे भी चिमटा से सिर्फ इसको पका सकते हो। तो जाली को एक मेजरमेंट करके बैठा लूँगा अभी। तो अभी इसके ऊपर गैस को थोड़ा स्लो करके इसके ऊपर मैंने एक एक करके अदरक रख दूँगा इस तरह। अभी गैस को मैंने थोड़ा सा ज़्यादा कर दूंगा और अभी इसको पलटते रहूँगा ऐसे करके। इस तरह भाई पलट लूँगा इससे। आपका हाथ से मत कीजिएगा, एक चिमटा की सहायता कर लीजिएगा, नहीं तो हाथ भी जल सकता है इसमें। इसको मीडियम हाई करके इसको मैं पका लूँगा और इसको धीरे धीरे पलटते रहूँगा। एक साइड हो गया तो दूसरा साइड ऐसे पलट के इसको पका लूँगा। और देखिए दोस्तों, इस तरह मैंने सारे एक और पका लूँगा। तो अभी हो गया, इसको निकाल लेता हूँ पूरा। एक एक करके मैं निकालूंगा और दूसरा जो है अदरक उसको भी ऐसे पका लूँगा कि इस तरह ये पक जाए तो इसको भी निकाल लूँगा हम। चारों साइड से अगर पक जाए ऐसे ध्यान रखने का। तो हमारा हो गया। अभी ये सारे अदरक पक गया था तो मैंने इसको ऊपर का जो ब्लैक वाला है थोड़ा जला हुआ है इसको निकाल लेता हूँ ऐसे करके। तो एक चाकू की सहायता मैंने इसको छील दूंगा और अपने एक जो ब्लैक हो गया काला काला हो गया तो इसका एक टिश्यू ले लूँगा और इसको अच्छे से पोंछ लूँगा। और सेम इसी तरह मैंने सारे अदरक को ऐसे ब्लैक वाला स्पॉट निकाल दूंगा और उसको साफ कर लूँगा एक टिश्यू से पोंछकर। और आप इसको ध्यान रखिए, इसको धोना मत कभी भी, क्योंकि देखिए मेरा सारे पूरा हो गया ऐसे। तो अभी इसको काट लूँगा एक एक करके, छोटा छोटा पीसेस करके काट लूँगा। काट रहा हूँ इसीलिए इसको पेस्ट करने में आसान होगा। इस तरह देखिए ये छोटा छोटा पीस करके आप जिस तरह आपको आसान होगा तो उस तरह आप काट लीजिए। दोस्तों अभी अदरक को पेस्ट करने में मैंने टोटल 5 टेबल स्पून पानी ऐड किया और इसको पेस्ट कर लिया। अभी गैस को ऑन करके मैंने तावा के अंदर ये पेस्ट डाल दूंगा। अभी पेस्ट डाल दिया मैंने। इसको अभी धीरे धीरे करके मैंने स्लो आंच पे या मीडियम आंच पे इसको पका लूँगा। 5 मिनट तक मैंने इसको पकाऊंगा। और देखिए 5 मिनट तक ये पकाने के बाद 200 ग्राम गुड़ मैंने ऐड कर दूंगा इसमें। आप चाहे तो दोस्तों इसमें वो जो गुड़ का पीसेस है वो थोड़ा छोटा कर सकते हो आप, क्योंकि ये बड़ा रहेगा तो थोड़ा दिक्कत आ सकता है। तो मेरे को तो आ रहा है इसलिए मैं ये फेस कर रहा हूँ, इसीलिए आपको भी बता रहा हूँ। गुड़ को आप थोड़ा छोटा कर लीजिए पहले से, ताकि इसको कुक करने में आसान हो जाए। और इसको धीरे धीरे धीमी आंच में या तो मीडियम आंच में इसको पकाते रहूँगा। और इसका जो थिकनेस है वो थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए। तो इस तरह मैंने इसी तरह करके इसको गाढ़ा कर लूँगा। और अभी जो मैंने रखा था ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट और हल्दी पाउडर, वो सारे मैंने इसमें डाल के मिक्स कर लूँगा। और देखिए दोस्तों, इसको मिक्स करते हुए टाइम पर तो आप इसको ध्यान रखिए पूरा प्रॉपर तरीके से मिक्स हो जाइए। और आँच को बिल्कुल स्लो ही रखिए और इसी तरह इसको पका लीजिए और पूरा गाढ़ा होने तक इसको पकाइए। अभी मैंने एक फॉइल पेपर ले लिया और आप चाहे तो बटर पेपर भी ले सकते हो। और आप छोटा छोटा ऐसे शेप करके आप डाल दीजिए। आपके हिसाब से आप जितना छोटा कर सकते हो या तो फिर बड़ा कर सकते हो, उसके हिसाब से आप शेप दे दीजिए। और ध्यान रखिए दोस्तों, ये जो ये है पेस्ट है गुड़ का, और ये सारे आँच से मत लीजिए, वो गर्म रहने दीजिए। थोड़ा थोड़ा करके इसे डाल दीजिए ऐसे करके, नहीं तो वो ठंडा हो जाएगा तो सूखने में बहुत दिक्कत आ जाएगा। कम से कम ये 1-2 दिन तो लग जाएगा धूप में। तो दोस्तों फाइनली हमारा टॉफ़ी बन के तैयार हो गया। अभी मैंने इसमें डाल देता हूँ। एक फॉइल पेपर में मैंने सुखाया था, अभी एक प्लेट के ऊपर मैं इसको डाल देता हूँ। ये देखिए इतना क्रेप्सी हो गया अभी पूरा। ये मैंने एक तोड़ के भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए
बहुत ही स्वादिष्ट होता है, बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों। और आप ये टॉफ़ी आप अपने घर पे ज़रूर बनाइए। ये ठंडी के मौसम में सर्दी खांसी या तो जुकाम या तो गले में दर्द, ये घर का ही एक दवाई है, तो आप घर पे बनाइए। इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और आप छोटे बच्चे मतलब 5 साल के ऊपर से बुजुर्ग तक, दादा दादी को भी खिला सकते हो इसको। और ये बहुत ही आसान है बनाना, और आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना अनुभव तरुण किचन ब्लॉग में शेयर कीजिए। और दोस्तों अच्छा लगे तो ये वीडियो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखते रहिए हमारे तरुण किचन ब्लॉग चैनल पे, नए नए वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।